ये लास्ट स्टेशन है ना सारे इकट्ठे जाना नीचे जाना है डोंट मूव दिल्ली यूनिवर्सिटी कौन सी 3 की 4 मिनट हो गई वो दिल्ली एक और बादल गुड़गांव की मामा बता रखे हैं 180 कभी में जाएंगे अगली बार इसका पता है विराट कोहली चेन विराट कोहली की चेन हर जगह है कौन सी गुड़गांव कौन सी है गुड़गांव पूछना है पहले आपका स्वागत है हमें गर्व है प्रयास कर रहे हैं उधर फेस करके बैठ जाओ उधर फेस करके बैठ जाओ कृपया अपना सामान रैक्स पर या अपनी सीट के नीचे रखें प्लीज पुट योर लगेज ऑन द रैक्स और अंडर योर सीट्स ब्रेक नीचे जा रहे नहीं पूरा नीचे जाने लग रहा है हाँ बाय नहीं गए अभी ऊपर आसमान दिख रहा है मेरे को सारे चित्र पेड़ दिख रहे हैं तारे दिख रहे हैं मुझे तो नहीं दिख रहा देखिए रे घर आ गए गया पीछे घर जरा घर आगे नीचे आ गए नहीं ये आगे ऊपर है आगे नहीं नहीं ऊपर है प्लेटफॉर्म और ट्रेन के नीचे बीच की दूरी का ध्यान रखें दिस स्टेशन इज धौलाकुमा और चल की ट्रेन अब ऊपर कब जाएंगे ऊपर ही है दूसरा प्लेस वो ये तो बड़ा होता जा रहा है उस साइड का अगला स्टेशन शिवाजी स्टेडियम है नेक्स्ट स्टेशन इज शिवाजी स्टेडियम एयरपोर्ट and is valid for all lines of the Delhi Metro network. हम कहाँ जा रहे हैं Passengers may purchase paper QR code, smart card, or recharge smart कहाँ cards जा रहे by हैं using उज्जैन digital modes of payment. For more information, please contact the customer care. ग्राहक सेवा केंद्र से संपर्क करें. क्या हुआ रुद्दू आवाज आता है क्या हुआ ऊपर जा रहे हैं अब और नीचे जा रहे हैं हाँ नीचे जा रहे हैं लो
तो हम इधर क्यों बैठे हैं? उधर चलो। 20 मिनट में चल पड़ेगा। किधर चलो? उधर से उधर। अभी तो खाना खाएंगे ना, खाना भी नहीं खाया अभी तक हमने। तो इधर खाना पड़ेगा, तो उधर कैसे खाओगे? मेरे फोन में रेंज कोई नहीं। मम्मी मेरा फोन इसमें डाल दिया है फिर से। मैं तो ऊपर जाऊंगा। ठीक है चलो। अभी नहीं। ओए मैं तो जा रहा हूँ। मम्मा रुद्दू रुद्दू